हाय गाइज, आज बात करने वाले एक नए प्रोडक्ट के बारे में जिसका नाम है जीडेक्स सिरप। यह जो है सूखी खांसी में बहुत ही बेहतरीन काम करता है तथा यह सिरप एलर्जी के कारण होने वाले लक्षणों को राहत देता है, जैसे आंखों से पानी आना, छींक आना, नाक बहना तथा गले के खराश में भी राहत दिलाता है। इसकी यूज की बात करें तो यह जो है 10-10 ml दिन भर में 3 बार प्रयोग कर सकते हैं। यह जो है डॉक्टर रेड्डी कंपनी बनाती है। इसकी एमआरपी की बात करें तो एमआरपी जो है 174 रुपये 25 पैसे होती है। थैंक्स फॉर